कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। वो वजन क्या हो गया ध्यान से? ये बाबूराव का स्टाइल है। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा।你别笑。ए बाबा, एक और झकास चीज दिखाओ क्या? ये क्या है? राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो। मजा आया। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।